एक छोटा सा गांव। सूरज की मध्यम रोशनी में मिट्टी से भरी सड़क पर नंगे पैर चलता हुआ एक मासूम लड़का गुल्लू, हाथ में एक चमकता हुआ सोने का बक्सा जिसमें था उसके भाई की मेहनत का पसीना। उसके चेहरे पर विश्वास था कि वो अपने भाई का भरोसा निभा लेगा। अचानक हवा का एक झोंका और एक काली मास्क वाली लड़की बाइक पर आती है। वो पल भर में बक्सा झपट लेती है। गुल्लू के हाथों से उड़ता हुआ पैसा हवा में बिखर जाता है। वो लड़की धूल के बादल में गुम हो जाती है। गुल्लू तब मिट्टी भरी सड़क पर बैठा है। उसके हाथ खाली हैं, आंखों में आंसू, चेहरे पर दर्द। सूरज अब डूब चुका है और उसके दिल में भी उम्मीद ढल गई है। वो रोते हुए फोन उठाता है। भैया, सब चला गया। अगले ही पल आसमान लाल हो जाता है, धूल उड़ती है, बादल गरजते हैं और धरती कांपती है। वो आ चुका है, ताला टाइगर, आंखों में आग, चेहरे पर गुस्सा और दिल में ददले की ज्वाला। वो दहाड़ते हुए दौड़ता है, अपनी गलती सुधारने की चाह में। टाइगर देखता है एक लड़का, हाथ में सोने का बक्सा। बिना सोचे समझे वो उस पर टूट पड़ता है। बिजली चमकती है, बारिश बरसती है और गुस्से में वो सब कुछ खत्म कर देता है। जब बक्सा खुलता है तो अंदर केवल एक छोटी सी जन्मदिन की केक होती है। टाइगर रुक जाता है। वो लड़का अब जमीन पर पड़ा है, बारिश में भीगा हुआ, आंखें बंद। उसके पास वही केक रखा है जो अब मिट्टी में घुल चुका है। पीछे खड़ा टाइगर पछतावे में डूबा है। उसके चेहरे पर गिल्ट की लकीरें हैं। अब कहानी का रुख बदलता है। मारा गया लड़का छोटू का भाई था। छोटू अपनी मां की गोद में रोते हुए कसम खाता है, मैं उस टाइगर का बदला जरूर लूंगा। वो जंगल की अंधेरी रात में जाता है, हाथ में एक काला बीज लेकर। वो उसे जमीन में गाड़ देता है और कहता है, इस मिट्टी में अब बदला पनपेगा। साल बीतते जाते हैं। वो बीज एक जादुई अंधकार के पेड़ में बदल चुका है। उसकी जड़ें लाल चमकती हैं। उसके चारों ओर धुंध और बिजली का खेल चलता है। एक दिन छोटू उस पेड़ के नीचे खड़ा होता है। वो उसके पलों को तोड़ता है। पलों से लाल रोशनी फूटती है। वो पल खा जाता है। अचानक उसके शरीर में बिजली दौड़ जाती है। उसकी आंखें लाल, मांसपेशियां उभरती हैं और आवाज बदल जाती है। अब वो इंसान नहीं रहा, वो राक्षस बन गया है। अब वो पहाड़ों पर खड़ा है, शरीर लोहे सा, आंखें आग सी और रगों में बिजली की धाराएं। आसमान में तूफान, धरती पर उसका नाम गूंजता है। अब वो छोटू नहीं, विनाश का प्रतीक है। आखिरकार सामना होता है। एक तरफ काला टाइगर, दूसरी तरफ दानव छोटू। दोनों एक दूसरे को देखते हैं। गर्जना होती है, बिजली गिरती है, धरती फटती है। लड़ाई इतनी भयानक कि आसमान में आग लग जाए। लड़ाई के बाद बारिश शुरू हो जाती है। दोनों थक कर जमीन पर बैठ जाते हैं। हथियार गिर चुके हैं, बदले की आग बुझ चुकी है। अब बस इंसानियत बाकी है। टाइगर कहता है, माफ कर दे। छोटू की आंखों से आंसू बहते हैं। वो कहता है, बदला लेने से पहले सोच लेना, कहीं तुम अपनी इंसानियत ही ना खो दो।